हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, अगर आपको बहुत खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है, खांस खांस के आपका गला दर्द करने लगा है, आप थक गए हैं, कई बार पसलियाँ दर्द करने लगती हैं, पेट दर्द करने लगता है, खांसी जा रहे हैं लेकिन खांसी रुकती नहीं है, सूखी खांसी आ रही है, बलगम वाली आ रही है, बहुत परेशानी हो जाती है, कितना खांसे। तो उसके लिए आपको लेना है एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा, आधा इंच अदरक लीजिए, उसको छील के और उसमें नमक लगा लीजिए। उस नमक को लगाने के बाद में आप उसको टॉफ़ी की तरह मुँह में धीरे-धीरे, थोड़ा-थोड़ा चबाते जाइए। उसको उसका रस अंदर जाता जाएगा। उससे आपकी खाँसी में बहुत आराम आएगा। वो टुकड़ा ख़त्म हो जाए, वैसे ही आपको आराम आ जाएगा, लेकिन अगर वो टुकड़ा आपका अदरक का ख़त्म हो जाता है, तो आप दूसरा टुकड़ा डाल लीजिए मुँह में, लेकिन उसको टॉफ़ी की तरह मुँह में डाले रहिए। उससे आपको बहुत आराम मिलेगा। और एक दूसरा है कि आपको बहुत खांसी आ रही है, चाहे वो कफ वाली हो और चाहे सूखी खांसी और बहुत पुरानी खांसी होती है, उसको भी ठीक करने के लिए आपको अदरक को कद्दूकस कर लेना है उसको, और उसके बाद में थोड़ा सा घी लेके उसको गरम कर लीजिए। गोल्डन ब्राउन हो जाए वो, उसमें थोड़ी सी चीनी डाल लीजिए। उसको बना के आप रख लीजिए और उसको थोड़ा थोड़ा लेते रहिए। उससे आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो, उसमें आराम आएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। बाय दोस्तों।